Good morning, class 10th. It's me, Shahana Parveen, your biology teacher. I am here to discuss about chapter 9, heredity and evolution. इसमें evolution, as you all know that evolution has been deleted as per the order of CBSE. So now we are here to discuss about topic heredity. Heredity and inherited traits, Mendel's experiment or sex determination. ये मेन टॉपिक जो हम इसमें पढ़ने वाले वो यही है, ठीक है. वी नो दैट ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स एंड एनिमल्स रिप्रोड्यूस फॉर द एग्जिस्टेंस एंड कंटिन्यूटी ऑफ देयर स्पीशीज एंड देयर प्रोड्यूस ऑफ स्प्रिंग ईदर थ्रू सेक्शुअल और असेक्शुअल रिप्रोडक्शन. द ऑफ स्प्रिंग रिजेंबल ईच अदर एंड देयर पेरेंट्स इन सर्टेन फंडामेंटल करेक्टर्स बट दे आर नॉट एग्जैक्ट कॉपीज ऑफ देयर पेरेंट्स and shows some differences also. Organisms which reproduce through asexual reproduction resemble each other and their single parent to a large extent, and they have very few differences. And on the other hand, organisms which reproduce through sexual mode of reproduction usually show many distinct variations that are visible among them and their parents. Due to these differences, each organism has its own identity. आप सभी देखते हैं कि अब हर ह्यूमन बींग भी सभी आपको अलग दिखते हैं क्योंकि उनकी अपनी एक आइडेंटिटी होती है. क्योंकि सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में अभी आपको मैंने क्या बताया है कि आपको वेरिएशन बहुत ज़्यादा मिलेंगे. शो मैनी डिस्टिंक्ट वेरिएशन दैट आर विजिबल अमंग दैम एंड देयर पेरेंट्स. एंड ड्यू टू दीज डिफरेंसेज ईच ऑर्गेनिज्म हैज़ इट्स ओन आइडेंटिटी. इन्हीं की वजह से, इन्हीं वेरिएशन की वजह से हर ऑर्गेनिज्म की अपनी आइडेंटिटी होती है. And this can be understood by an example. If you observe a field of sugarcane, you notice that the sugarcane plants in the field are quite similar. You find only minor differences in the individual plants. This is because the sugarcane plants are produced by sexual reproduction, means stem cutting. Most animals, including human beings, reproduce sexually and they are similar to their parents, but not exactly similar. There are more differences observed in sexually reproducing species due to various biological processes which occur at the time of reproduction. And due to these variations, no two persons look similar except identical or homozygotic twins. आपने देखा है सिर्फ homozygotic twins से identical जो होते हैं वही identical दिखाई देते हैं, otherwise बाकी कोई भी आपको identical नहीं दिखाई देता. हम similar है but identical नहीं होते हैं. तो हेरिडिटी रेफर्स टू द ट्रांसमिशन ऑफ करेक्टर्स फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग एंड इनहेरिटेड ट्रेट्स इज अ पर्टिकुलर जेनेटिकली डिटरमाइंड फीचर्स दैट डिस्टिंग्विश अ पर्सन फ्रॉम द अदर. फॉर एग्जांपल अटैच्ड और फ्री ईयर लोब इन ह्यूमन बींग. आपने देखा ह्यूमन बींग्स में किसी की ईयर लोब अटैच्ड होती है, किसी की फ्री होती है. तो ये सब वेरिएशंस ही हैं जो हमें सेक्शुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की वजह से पाए जाते हैं. एज यू ऑल नो दैट लाइफ ऑन द अर्थ ओरिजिनेट सम 3.6 billion years ago and it has been proved by several scientists that a series of chemical reactions on the primitive earth gave rise to earliest life forms. Through continuous and gradual changes, a new organism arose. These changes were inherited and gave rise to an enormous diversity of organisms on the earth. And in this chapter, we shall study about the inheritance of characters and evolution of new species. So, नहीं पढ़ेंगे हम क्योंकि इवोल्यूशन आपको पता ही है, डिडक्टेड है. कुछ हेरिडिटी एंड वेरिएशंस इनके बारे में पढ़ने वाले हैं हम. हेरिडिटी एंड वेरिएशंस एंड इट इज़ अ कॉमन ऑब्जर्वेशन दैट ऑल द मेंबर्स ऑफ अ स्पीशीज शो क्लोज रिजेंबलनेस इन सम बेसिक करेक्टरिस्टिक्स. अब ह्यूमन बींग्स है तो वो सब बेसिक करेक्टरिस्टिक तो सब सिमिलर ही शो करते हैं, सभी के सिमिलर होते हैं, आइडेंटिकल नहीं बट सिमिलर सभी के होते हैं बेसिक करेक्टरिस्टिक्स. एंड देयर द रिजेंबलनेस अमंग द इंडिविजुअल्स ऑफ स्पीशीज सपोर्ट एंड ऑल्ड aphorism like begets like means a dog looks similar to the other dog. All humans look similar. Likewise tigers, lions, cats ये सभी एक दूसरे से similar दिखाई देते हैं but identical नहीं होते हैं. The similarity between individual of a species attribute to a heredity. And heredity is the transmission of characteristics from one generation to the other, from parents to their offspring. And on the other hand, inheritance is the phenomena by which living organisms transmit their characters from one generation to the other generations. Any differences in traits between individuals of a species
कॉज ईदर थ्रू जेनेटिक या एनवायरमेंटल फैक्टर इज कॉल्ड वेरिएशन। किसी भी डिफरेंस की वजह से किसी इंडिविजुअल की स्पीशीज़ में आपको दिखाई देता है कोई भी डिफरेंस, तो वो या तो जेनेटिक या फिर एनवायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से दिखाई देते हैं, तो वही कहलाते हैं वेरिएशंस। टाइप्स ऑफ वेरिएशन, वेरिएशन भी कई टाइप के होते हैं, जैसे जर्मिनल होते हैं, सोमेटिक होते हैं। वेरिएशंस कॉज बाय डिफरेंसेस इन नंबर ऑन स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम्स और जीन आर कॉल्ड जर्मिनल वेरिएशन। अगर क्रोमोसोम में जीन लेवल पर हो रहा है तो जर्मिनल वेरिएशन है। जर्मिनल वेरिएशंस आर हेरिटेबल होते हैं, एग्जांपल कलर ऑफ द आईज एंड हाइट। जर्मिनल वेरिएशन प्ले अ मेजर रोल इन ऑर्गेनिक इवोल्यूशन। एंड द वेरिएशन कॉज बाय एनवायरमेंटल फैक्टर, जैसे किसी एनवायरमेंटल फैक्टर की वजह से कोई वेरिएशन हुआ है, फैक्टर्स लाइक क्लाइमेट, फूड सप्लाई, इंट्रैक्शन विद अदर ऑर्गेनिज्म कॉल्ड सोमेटिक वेरिएशन। ये ट्रांसफर नहीं होते हैं फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन एंड आर नॉट हेरिटेबल। तो डिपेंडिंग अपॉन देयर यूटिलिटी वेरिएशन आर ऑफ थ्री टाइप्स, यूजफुल भी होते हैं, न्यूट्रल भी होते हैं और हार्मफुल भी होते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद रूल्स ऑफ इनहेरिटेंस ऑफ ट्रेड्स, मेंडल्स का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है। ठीक है, द रूल्स ऑफ इनहेरिटेंस ऑफ ट्रेड्स इन ह्यूमन बींग्स आर रिलेटेड टू द फैक्ट दैट बोथ मदर एंड फादर कंट्रीब्यूट एन इक्वल अमाउंट ऑफ जेनेटिक मटीरियल। मेंडल ने क्या बोला है कि मदर और फादर दोनों ही इक्वल अमाउंट ऑफ जेनेटिक मटीरियल शेयर करते हैं, जो कि है डीएनए, टू देयर ऑफस्प्रिंग। सो एन ऑफस्प्रिंग विल गेट टू वर्जन्स ऑफ दैट ट्रेड्स फ्रॉम द टू पेरेंट्स। मेंडल वर्क आउट रूल्स ऑफ इनहेरिटेंस ऑफ दीज ट्रेड्स। ग्रेगर जॉन मेंडल रिगार्डेड एज द फादर्स ऑफ जेनेटिक्स परफॉर्म्ड हिज एक्सपेरिमेंट्स विद गार्डन पी, पाइसम सेटाइवम साइंटिफिक नेम उसका, इन द गार्डन बिहाइंड हिज मोनेस्ट्री। ही ऑब्जर्वड अ नंबर ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स इन गार्डन पी एंड ऑब्जर्वड देयर इनहेरिटेंस। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स यहाँ दी गई हैं, वो हम आपको डिस्कस करते हैं। क्रोमोसोम्स, व्हाट आर क्रोमोसोम्स? क्रोमोसोम्स आर लॉन्ग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट इन द न्यूक्लियस ऑफ सेल विच कंटेन हेरिडिटी इन्फॉर्मेशन ऑफ द सेल इन द फॉर्म ऑफ जीन्स। क्रोमोसोम्स के अंदर जीन की फॉर्म में इंफॉर्मेशन होती है। फिर है डीएनए, व्हाट इज डीएनए? एंड डीएनए इज अ केमिकल इन द क्रोमोसोम विच कैरीज द ट्रेड्स इन ए कोडेड फॉर्म। इसमें कोडेड फॉर्म में होता है, कोड होता है डीएनए में, वही फॉर्म होती है जिसके पास इंफॉर्मेशन होती है। एंड व्हाट इज जीन? जीन इज अ पार्ट ऑफ क्रोमोसोम विच कंट्रोल्स अ स्पेसिफिक बायोलॉजिकल फंक्शन। ये आप कह सकते हैं द फंक्शनल सेगमेंट ऑफ डीएनए इज कॉल्ड क्रोमोसोम। बायोलॉजिकल फंक्शन तो वही रोल प्ले करता है जीन। कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स क्या है? अ पेयर ऑफ विजिबल कैरेक्टर्स सच एज टॉल एंड ड्वार्फ, वाइट एंड वॉयलेट फ्लावर्स, राउंड एंड रिंकल सीड्स, ग्रीन एंड येलो सीड्स, ये कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं, ये आउटकम्स हैं। डोमिनेंट ट्रेड्स क्या होते हैं? द करेक्टर्स विच एक्सप्रेसेस इट्स सेल्फ इन एफ वन जनरेशन इज डोमिनेंट, जो फर्स्ट जनरेशन में अपने आप को एक्सप्रेस कर देता है वो डोमिनेंट कैरेक्टर कहलाता है। जैसे कि टॉलनेस इज अ डोमिनेंट कैरेक्टर्स इन पी प्लांट। पी प्लांट में डोमिनेंट जो है वो टॉलनेस का कैरेक्टर है। रेसेसिव ट्रेड्स क्या होते हैं? द करेक्टर्स विच डज नॉट एक्सप्रेस इट्स सेल्फ बट इज प्रेजेंट इन जनरेशन इज रेसेसिव ट्रेड्स। पर जनरेशन में प्रेजेंट तो होते हैं बट अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ डोमिनेंट कैरेक्टर। डोमिनेंट कैरेक्टर की प्रेजेंस में अपने आप को ये प्रेजेंट नहीं कर पाते हैं रेसेसिव ट्रेड्स। जैसे ड्वार्फिज्म इन द पी प्लांट, पी प्लांट का जो ड्वार्फिज्म है, ड्वार्फ मतलब बोना। नेक्स्ट है होमोजाइगस, अ कंडीशन इन विच बोथ द जीन्स ऑफ सेम टाइप्स आर प्रेजेंट। फॉर एग्जाम्पल जिसमें दोनों जीन प्रेजेंट होते हैं सेम टाइप के। एन ऑर्गेनिज्म हैज़ बोथ द जीन्स फॉर टॉलनेस इट इज एक्सप्रेस एज टीटी एंड इट जीन फॉर ड्वार्फनेस आर रिटर्न एज स्मॉल टीटी। होमोजाइगस वही होंगे, मतलब दोनों सिमिलर हों, या तो दोनों कैपिटल हो या दोनों स्मॉल हो। कैपिटल मीन्स डोमिनेंट और स्मॉल जो है वो रेसेसिव के लिए यूज हुआ है यहाँ पर। हेट्रोजाइगस क्या होते हैं? अ कंडीशन इन विच बोथ द जीन्स आर ऑफ डिफरेंट टाइप्स, वो कंडीशन जिसमें दोनों ही जीन्स डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। फॉर एग्जांपल एन ऑर्गेनिज्म हैज़ जीन्स कैपिटल टी स्मॉल टी, इसका मतलब क्या है? इट हैज़ अ जीन फॉर टॉलनेस एंड द अदर फॉर ड्वार्फनेस। सो ओनली टॉल करेक्टर्स ही एक्सप्रेस्ड होगा, क्योंकि कैपिटल टी के प्रेजेंस में स्मॉल टी अपने आपको एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा। है तो ये हेट्रोजाइगस कंडीशन, बट ये जो है डोमिनेंसी जो है कैपिटल टी ही शो करेगा, तो टॉलनेस का करेक्टर ही शो होगा। जीनोटाइप, इट इज़ अ जेनेटिक मेकअप ऑफ एन इंडिविजुअल। फॉर एग्जाम्पल अ प्योर टॉल प्लांट इज एक्सप्रेस्ड एज कैपिटल टी टी एंड हाई।
टाइप ऑल एज कैपिटल टी स्मॉल टी। तो इनका जीन लेवल पे हम देखेंगे तो जीनोटाइप जो है इनका कैपिटल टी होगा या फिर कैपिटल टी स्मॉल टी होगा, दोनों ही कंडीशन में ये एक्सप्रेस जो होंगे इनका जो करेक्टर आएगा बाहर टॉल ही आएगा, लेकिन इनका जीन जेनेटिक लेवल अलग है। फिनोटाइप इट इज़ एक्सटर्नल अपीयरेंस ऑफ द ऑर्गेनिज्म, फॉर एग्जाम्पल अ प्लांट हैविंग कैपिटल टी स्मॉल टी कंपोजिशन विल अपीयर टॉल ऑल दो इट हैज़ जीन फॉर ड्वार्फनेस, हालांकि इसके पास ड्वार्फनेस का जीन है बट ये फिर भी टॉलनेस का करेक्टर ही अपीयर करेगा, रीजन बींग कैपिटल टी डोमिनेंट है, स्मॉल टी जो है वो रेसेसिव करेक्टर है और रेसेसिव जो है डोमिनेंट की प्रेजेंस में अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है। नेक्स्ट है होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोजोम। होमोलोगस पेयर ऑफ करेक्टर्स जो होते हैं आर दोज इन विच वन मेंबर इज कंट्रीब्यूट बाय द फादर एंड द अदर मेंबर बाय द मदर एंड बोथ हैव जीन्स फॉर द सेम करेक्टर्स एट द सेम पोजिशन। तो होमोलोगस पेयर ऑफ करेक्टर्स वही कहे जाते हैं। नेक्स्ट मैं आपको इसमें मेंडल्स के एक्सपेरिमेंट पढ़ाने वाली हूँ, बाकी आपको ये टर्मिनोलॉजी सभी लर्न कर लेनी है, कन्फ्यूज मत होइएगा। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं कॉल करके। आज के लिए इतना ही, बाय।